स्टूडेंट्स, मैं हूं अर्पिता और आप हैं मेरे YouTube चैनल ग्रो विद बायोलॉजी में। आज जो टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं वो है डीएनए रिपेयर मैकेनिज्म्स, जो मॉलिक्यूलर बायोलॉजी का एक टॉपिक है। सबसे पहले देखते हैं इंट्रोडक्शन। डीएनए डैमेज जब होता है ये एक कॉमन इवेंट है जो कि हर सेल में थोड़ा बहुत होता रहता है, पर रिपेयर मैकेनिज्म उस डीएनए डैमेज को रेक्टिफाई कर लेता है, सुधार लेता है। पर जब भी डीएनए डैमेज होता है तो नॉर्मल सेल की जो एक्टिविटीज है उन सब एक्टिविटीज को डीएनए डैमेज इंटरफेयर करता है, रुकावट पैदा करता है, जिसके कारण सेल की फंक्शनिंग चेंज होने लगती है और इतना भी बदल सकता है ताकि वो कैंसरस में डेवलप हो जाए। पर इसी डैमेज को रेक्टिफाई करने के लिए सेल के पास डीएनए रिपेयर मैकेनिज्म होता है, ताकि ये छोटी छोटी गड़बड़ियां जो है वो उसी टाइम सुधर जाए और सेल में कोई रैंडम चेंजेस ना हो। इन रिपेयर मैकेनिज्म्स की कुछ पाथवेज हैं, जैसे कि डायरेक्ट रिवर्सल, एक्सिशन रिपेयर, मिसमैच रिपेयर और ब्रेक्स। तो सबसे पहले हम टॉपिक देखते हैं डायरेक्ट रिपेयर। डायरेक्ट रिवर्सल रिपेयर डीएनए मैकेनिज्म का सबसे सिंपलेस्ट टेक्नोलॉजी है, जिसमें डीएनए डैमेज जो कि यूवी रेडिएशन से हुआ होता है या एल्काइलेटेड बेसिस उसमें चेंजेस हो जाते हैं, इसको सुधारा जाता है विद रेडिएशंस। इसमें ध्यान से देखिए, टू एग्जांपल्स ऑफ डीएनए डैमेज जिसको हम रिवर्स कर सकते हैं वो है यूवी इंड्यूस्ड लेजन्स और एल्काइलेटिंग बेसिस। यूवी इंड्यूस्ड लेजन्स, यूवी के प्रेजेंस में डीएनए में जो डैमेज हुआ है वो डैमेज आप इससे सुधार सकते हैं। और एल्काइलेटेड बेस, जो बेसिस में एल्काइल ग्रुप ऐड हुआ है, उसको भी आप सुधार सकते हैं। यूवी लेजन्स जो है या यूवी इंड्यूस्ड लेजन्स जो है वो यूवी लाइट के प्रेजेंस में होता है, और इसको सुधारने के लिए जो मैकेनिज्म है वो है फोटो रिएक्टिवेशन। फोटो रिएक्टिवेशन का मतलब है जहां पे विजिबल लाइट को यूज किया जाता है या लाइट की एनर्जी को यूज किया जाता है, जिसके सहायता से यूवी इंड्यूस्ड लेजन्स में जो गलती हुई है वो सुधर जाती है। यूवी इंड्यूस्ड लेजन्स में मैक्सिमम केसेस में गलती क्या होती है कि जहां कहीं पे भी थाइमिन थाइमिन आजू बाजू प्रेजेंट है वहां पे डाइमर का फॉर्मेशन होता है, वो दोनों आपस में ही बॉन्ड बना लेते हैं। तो थाइमिन थाइमिन आपस में डाइमर बना लेते हैं या बॉन्ड्स बना लेते हैं, और इस डाइमर के बॉन्ड को ब्रेक करने की कैपेसिटी विजिबल लाइट में होता है, स्पेसिफिकली ब्लू लाइट्स में होता है। तो जब इस डीएनए को ब्लू लाइट से एक्सपोज करते हैं तो ये थाइमिन डाइमर का बॉन्ड ब्रेक हो जाता है और डीएनए ठीक हो जाता है। एल्काइलेटेड बेसिस अगर प्रेजेंट है तो एंजाइम की जरूरत पड़ती है O6 एल्काइल गुआनिन डीएनए एल्काइल ट्रांसफरेज, जिसका शॉर्ट फॉर्म है AGT। एंजाइम का नाम है O6 एल्काइल गुआनिन डीएनए एल्काइल ट्रांसफरेज AGT, और एल्काइल बी रिलेटेड डाई ऑक्सीजनेस। ये दोनों एंजाइम्स का काम है कि जहां पे भी अल्काइल ग्रुप ऐड हुआ है उस अल्काइल ग्रुप को, पहला वाला जो है AGT, ये अल्काइल ग्रुप को हटा देता है, और दूसरा वाला जो है ALKB, ये उस अल्काइल ग्रुप को मॉडिफाई कर देता है। तो ये दो तरीके हैं जिसके थ्रू हम डायरेक्ट रिपेयर कर सकते हैं। एक बार समराइज फिर से कर लेते हैं। डायरेक्ट रिवर्सल्स या डायरेक्ट रिपेयर मैकेनिज्म तब लागू है जब डीएनए दो तरह से डैमेज हुआ है। पहला है यूवी इंड्यूस्ड या दूसरा है एल्काइलेटेड बेसिस। अगर यूवी इंड्यूस्ड है तो उसको सुधारने के लिए आपको लगेगा ब्लू लाइट, जो कि फोटो रिएक्टिवेशन से ठीक हो सकता है। दूसरा जो है एल्काइलेटेड बेसिस, उसमें एल्काइल ग्रुप को या फिर आप हटा दीजिए या फिर आप मॉडिफाई कर दीजिए। तो अगर आपको हटाना है तो आपको एंजाइम चाहिए O6 एल्काइल गुआनिन डीएनए एल्काइल ट्रांसफरेज, और अगर उसको मॉडिफाई कर देना है तो एल्क बी से वो मॉडिफाई हो जाता है।
ये देखिए, ये थायमीन डाइमर का स्ट्रक्चर है जिसमें लाइट और या फोटो रिएक्टिवेटिंग एंजाइम से ये डाइमर ब्रेक होके वापस से एटी का पेयरिंग होने लगता है। नेक्स्ट जो रिपेयर मैकेनिज्म है वो है बेस एक्सीशन रिपेयर। बेस एक्सीशन रिपेयर मतलब जहां पे जो मिस पेयरिंग हो गई है वहां पे सिंगल किसी बेस पे गड़बड़ी हो गई है। तो बेस एक्सीशन रिपेयर में वो सिंगल बेस को हटा दिया जाता है और सही वाले बेस से रिप्लेस कर दिया जाता है। इसमें जो एंजाइम लगता है वो है डीएनए ग्लाइकोजाइलेजेस। एग्जाम्पल ऑफ डीएनए ग्लाइकोजाइलेज है 8 ऑक्सी गुआनिन डीएनए ग्लाइकोजाइलेज OGG1। OGG1 एक एंजाइम है जो कि एंजाइम का नाम है, कौन से वैरायटी ऑफ एंजाइम्स है, डीएनए ग्लाइकोजाइलेज। इस एंजाइम का काम है कि जहां पे मिसपैचिंग है वहां पे उसको रिकॉग्नाइज करेगा और उसको रिमूव करेगा। बेस एक्सीशन रिपेयर में शॉर्ट पैच का रिपेयर होता है, जहां पे कोई बेस गायब हो गया है वहां पे उसको एंजाइम के हेल्प से उसमें दूसरे सही वाले बेस को लाके रिप्लेस कर दिया जाता है। अगर लॉन्ग बैच का रिपेयर करने चलेंगे तो वहां पे आपको पॉलीमरेज एंजाइम की जरूरत पड़ेगी जो उस पैच को वापस से सुधरा हुआ या रिपेयर्ड पेयरिंग कर देगा। और आखिरी में लाइगेशन या लाइगेज एंजाइम की जरूरत पड़ेगी जो उसको करेक्ट पोजीशन पे फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बना के जोड़ देगा। क्योंकि जब बेस गायब हुआ है या थोड़ा सा पैच गायब हुआ है तो वहां पे फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड टूट चुका है और वहां पे अगर आपने नया कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड बना भी लिया है तो उसको मेन स्ट्रैंड से लाइगेट करने की जरूरत पड़ेगी। एग्जाम्पल देखते हैं रिपेयर मैकेनिज्म का, जहां पे यूरासिल कंटेनिंग डीएनए है। यहाँ पे डीएनए ग्लाइकोजाइलेज आके उस साइट को रिकॉग्नाइज करता है, फिर वहां से जो रॉन्ग पेयरिंग है उसको रिमूव करता है। रिमूव करने से ए पी साइट बनता है जिसको हम ए प्यूरिनिक या ए पिरिमिडिनिक साइट बोलते हैं। अगर प्यूरिन मिसपेयर्ड था तो प्यूरिन रिमूव हो जाएगा और अगर पिरिमिडिन मिसपेयर्ड है तो पिरिमिडिन रिमूव हो जाएगा। और उसके बाद वहां पे जो गैप क्रिएट होगा उस गैप को पॉलीमरेज आके फिल करेगा, फिर लाइगेज आके फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बना के इसको कंप्लीट करेगा। तो ये था हमारा दो मैकेनिज्म, एक है डायरेक्ट रिपेयर, दूसरा है बेस एक्सीशन रिपेयर। न्यूक्लियोटाइड एक्सीशन रिपेयर हम नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। होप सो यहाँ तक आपको मैकेनिज्म समझ में आया होगा और इसमें कोई अगर डाउट है तो आप कमेंट्स में बिल्कुल लिख के पूछ सकते हैं। अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप इसको लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि अपकमिंग वीडियोस आप तक पहुंच सके। थैंक यू एंड हैप्पी स्टडी।